दोस्तों आज हम आपको जिस देश के बारे में रोमांचिक जानकारियाँ देने जा रहे हैं वो कंट्री दुनिया में सबसे अलग है दुनिया में सबसे बड़ा तेल भंडार है यहाँ पर पानी कम और तेल ज्यादा मिलता है यहाँ के लोगों के पास इतना पैसा है कि सोने के बाथरूम तक बना देते हैं दोस्तों अयाशी के मामले में इस देश के लोगों को कोई हरा ही नहीं सकता एक ऐसी कंट्री जहाँ पर लोग चोरी करने के नाम से काँप उठते हैं क्योंकि यहाँ पर चोर के हाथ नहीं बचते दुनिया की सबसे महंगी शादियाँ और सबसे महंगी गाड़ियाँ यही मिलती है यहाँ की गर्मी और यहाँ के लोगों के अंदर जो पैसों की गर्मी है उसे कोई नहीं हटा सकता दोस्तों अब तो आप समझ ही गए होंगे कि आज हम आपको किस देश के बारे में बताने जा रहे हैं हम बात कर रहे हैं सऊदी अरब के बारे में सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस देश का ऑफिशियल नाम है किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया इसका बॉर्डर जॉर्डन इराक कुवैत कतर यू ओमान और यमन ऐसी मिलता है सऊदी अरब एक इस्लामिक देश है और इस देश की कुल आबादी है तीन करोड़ तिरपन लाख के आसपास यहाँ की चौरासी प्रतिशत जनसंख्या शहरों में रहती है जबकि गाँव में सिर्फ सोलह प्रतिशत लोग रहते हैं ये देश अभी भी बहुत जवान है क्योंकि यहाँ की औसत उम्र है इकतीस साल आपको जानकर हैरानी होगी कि सऊदी अरब का कोई संविधान नहीं है ये इस बात पर जोर देता है कि पवित्र ग्रंथ कुरान और पैगंबर मोहम्मद भी उनके संविधान है दरअसल ये देश शरीयत कानून के मुताबिक चलता है सऊदी अरब दुनिया का आखिरी ऐसा देश है जिसने महिलाओं को वोट डालने की आज़ादी दी सऊदी अरब दुनिया का सबसे बड़ा ऐसा देश है जहाँ एक भी नदी नहीं है ये देश पानी पीने के लिए बहुत बड़े पैमाने पर समुद्र का पानी फिल्टर करता है जो दुनिया में सबसे ज्यादा है इस देश में आज से कुछ साल पहले पानी को लेकर जितनी दिक्कतें थी वो सब वो पूरी तरह से कंट्रोल कर ली गई है सऊदी अरब में मुस्लिमों के लिए सबसे पवित्र स्थल मक्का और मदीना शहर स्थित है मक्का शहर मुस्लिमों के लिए सबसे पवित्र स्थल माना जाता है इसलिए हर कोई वहाँ आरोप जमीन खरीदना चाहता है जिसके चलते मक्का शहर की जमीन दुनिया में सबसे महंगी जमीनों में से एक बन चुकी है इन दोनों ही जगहों पर हर साल दुनिया भर से मुसलमान आते हैं ये मुसलमानों का सबसे बड़ा धर्म स्थल है दोस्तों कहते हैं दुनिया के सबसे ज्यादा अमीर देशों में से एक है सऊदी अरब कहते हैं कि इस देश में आपको हर जगह पैसों की ताकत और जलवा देखने को मिलता है यहाँ पर आपको हर जगह महंगी महंगी चीजें ही देखने को मिलेंगी आप ये जानकर चकित हो जाएंगे कि कैसे विपरीत स्थिति होने के बाद भी यहाँ चीजों को बेहतर किया गया है सऊदी अरब को उसके अजीब गरीब कानून के लिए दुनिया भर में जाना जाता है आपको बता दें कि यहाँ पर गंदी फिल्में देखने पर सख्त पाबंदी है और अगर ऐसा करते पकड़े गए तो समझ लेना आप गए काम से। इस देश में सुवर के मास पे भी बैन लगा हुआ है यहाँ के नियम ही उनकी पहचान है जिसने भी यहाँ के नियम को तोड़ने की जरूरत की वो गया काम से। सऊदी अरब में 2018 तक सिनेमा पर बैन था जिसके वजह से यहाँ के बहुत सारे लोग दूसरे देशों में सिर्फ इसलिए जाते थे ताकि वो फिल्में देख सके पर अब सरकार ने सिनेमा पर लगे बैन को हटा लिया है और अब यहाँ सिनेमा घरों में फिल्में दिखाई जाती हैं। हालांकि अभी भी कई सारी फिल्में नहीं रिलीज की जाती अगर किसी फिल्म में ज्यादा रोमांटिक सीन है तो उसे इस देश में दिखाया नहीं जाता सऊदी अरब में भयानक गर्मी पड़ती है ये बात तो सबको पता ही है लेकिन आपको बता दें कि इस देश में इसी वजह से कंस्ट्रक्शन का काम दो शिफ्ट में किया जाता है ये मॉर्निंग शिफ्ट सुबह पाँच से दस बजे तक और उसके बाद शाम में पाँच बजे से रात के दस बजे तक दिन के बीच में सब आराम करते इन मजदूरों के लिए दिन के समय धूप में यहाँ पे काम करना आसान नहीं है यहाँ पर कई बार टेम्परेचर पचास डिग्री ऐसी भी ऊपर चला जाता है सऊदी अरब के लोगो को सिगरेट पीने की बहुत ही बुरी लत है ये देश सिगरेट इम्पोर्ट करने के मामले में दुनिया का चौथा सबसे बड़ा देश है लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ की सरकार ने साल 2012 से ही सरकारी ऑफिस में स्मोकिंग को पूरी तरह से बैन कर दिया है और यहाँ पर बैन का मतलब बैन होता है जो नियम को तोड़ते हुए पकड़ा गया तो उसकी खैर नहीं बात करें सेफ्टी की तो ये दुनिया की सबसे सेफ कंट्रीज में से एक मानी जाती है सऊदी अरब में क्राइम नाम की चीज है ही नहीं क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि जिसने यहाँ पर गलत काम किया उसे सीधे जेल भेज दिया जाता है यही वजह है कि इस देश में चोरी की घटनाएं नहीं होती क्योंकि चोरी करने वाले के हाथ नहीं बच पाते वैसे तरीका सही है क्योंकि जब तक चोरों के अंदर डर नहीं होगा तब तक चोरी की घटनाएं कम नहीं हो सकती सऊदी अरब में ऊँट का मीट बहुत ज्यादा पसंद किया जाता है जेहाद शहर को ऊँट का मीट उत्पादन करने की विशेषता के कारण जाना जाता है यहाँ के लोगों के बीच में यह मीट तो पॉपुलर है ही लेकिन आजकल ऊँट के मीट को देश के बाहर भी एक्सपोर्ट किया जाता है जब भी यहाँ पर कोई बड़ी दावत दी जाती है तब सबसे ज्यादा इसी मीट से बनी हुई बिरयानी को लोग पसंद करते हैं वैसे दुनिया की सबसे महंगी शादी भी इसी देश में देखने को मिलती है सऊदी अरब की शादियों में कम से कम पंद्रह दिनों तक सेलिब्रेशन रहता है और करोड़ों रुपए उड़ाए जाते हैं बड़े बड़े फाइव स्टार होटल बुक किए जाते हैं कहने का मतलब है कि सऊदी अरब की शादी यानी कि फुल ऑन पार्टी देश विदेश से लोग आते हैं मस्ती करने क्या आप यकीन कर सकते हैं कि सऊदी अरब के लोगों को न सिर्फ महंगी महंगी गाड़िया खरीदने का शौक है बल्कि इन्हें वी नंबर रखने का भी बहुत शौक होता है यहाँ आरोप वी आई नंबर रखने के लिए लोग लाखों में पैसा लगा देते हैं दोस्तों ये बात तो आप समझ ही गए होंगे की यहाँ के लोग कितने अमीर होते हैं तभी तो यहाँ के लोगों के बीच में साइड वॉक का ड्राइविंग बहुत फेमस है आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ के युवा अपनी महंगी महंगी गाड़ियों को दो पहियों पे चलाते हैं ये वहाँ का नया स्टाइल स्टेटमेंट है माना जाता है कि यहाँ के लोग छुट्टी वाले दिन अपनी महंगी महंगी गाड़ियों के साथ इस तरह एक्सपेरिमेंट करना पसंद करते हैं हालाकि है तो ये बहुत ही खतरनाक लेकिन यहाँ के युवाओं में पैसों की बहुत गर्मी है कई बार इसकी वजह ऐसी बड़े हादसे भी हुए है लेकिन इन्हें कौन मना करेगा क्यूँकी ये सब के सब पैसे वाले होते हैं इस देश में महिलाओं के लिए बहुत कड़े नियम है जिनमें से एक ये है कि इस देश की महिलाएं अपने पति से बिना पूछे विदेश यात्रा पे नहीं जा सकती कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जैसा पति कहता है वैसा ही पत्नी करती है सऊदी अरब का पिचानवे प्रतिशत हिस्सा रेगिस्तान है और यहाँ पर दुनिया के कुछ मशहूर रेगिस्तान भी है जैसे की उत्तर में अन नफुर और साथ ही रूब अल खाली इस देश का पिचानवे प्रतिशत हिस्सा रेत से ही भरा हुआ है लेकिन आज ये देश कहाँ से कहा पहुँच गया है ये सब तेल की ही देन है और दुनिया का हर देश इस देश की तरफ उम्मीद की नजर से ही देखता है सऊदी के कुछ और अपने नियम कानून है जिसका पालन हर कोई करता है बता दे कि सऊदी अरब में बिना किसी इजाजत के आप पिक्चर नहीं ले सकते और ऐसा कोई करता हुआ पाया गया तो उसे सऊदी कानून का सामना करना पड़ सकता है ये जानकारी अधिकतर सऊदी अरब में जाने वाले टूरिस्ट को दे दी जाती है यहाँ पर आपको हर हाल में इनके नियमों को फॉलो करना ही होगा क्योंकि ऐसा नहीं करने पे आपको सजा दी जाती है सऊदी अरब में तेल के अलावा खजूर का भी बड़े पैमाने पर उत्पादन किया जाता है और ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा खजूर उत्पादन करने वाला देश है सऊदी अरब में दुनिया में सबसे ज्यादा फिशिंग का उत्पादन भी किया जाता है सऊदी अरब को दुनिया का सबसे बड़ा टूरिस्ट स्पॉट भी कहा जाता है जिसमें बुर्ज खलीफा बुर्ज अल अरब पाम जुमेरा दुनिया का सबसे बड़ा गोल्ड बाजार फ्यूचर ऑफ म्यूजियम द म्यूजियम ऑफ इस्लामिक आर्ट द पल जैसे कई बड़े बड़े टूरिस्ट स्पॉट भी मौजूद है तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी आपको ये वीडियो कैसी लगी? नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो छोड़ को लाइक करेगा शेयर करेगा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक और ऐसी और भी रोचक जानकारियों के लिए सब्सक्राइब करे हमारे यूट्यूब चैनल को और फेसबुक आरोप फॉलो करे हमारे पेज को धन्यवाद